हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू उर्दू जीनियस वर्ल्ड। दोस्तों, आवाज़ें जो कि हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सुनते हैं, इनका कोई ना कोई सोर्स लाजमी होता है। मसलन आप सॉन्ग्स वगैरह को ही ले लें। हम सब जानते हैं कि गाने या कुछ और साउंड्स जो कि हम अपने मोबाइल या किसी और डिवाइस के ज़रिए प्ले करते हैं, तो वो इस डिवाइस के स्पीकर्स के ज़रिए हमारे कानों तक पहुँचती हैं और हमें सुनाई देती हैं। हर एक चीज़ जो कि आवाज़ खारिज करती है, इसका कोई ना कोई मीडियम ज़रूर होता है और ऐसी बहुत सी चीज़ों को आप लोग अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते भी हैं, जो कि एक आम सी बात है। मगर दोस्तों, ज़रा सोचिए, आपको कोई आवाज़ सुनाई दे और एक्चुअल में इसका कोई मीडियम मौजूद ना हो, यकीनन ये एक अजीब और पुरस्कार कैफियत होगी। दोस्तों, आज मैं आपको न्यू मैक्सिको में रिकॉर्ड की गई कुछ ऐसी ही आवाज़ों के मुतालिक बताने जा रहा हूँ, जिनके मुतालिक साइंस भी आज तक पता नहीं लगा सकी कि ये आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं। द ताउस हम। दोस्तों, दरअसल ताउस न्यू मैक्सिको के एक छोटे से शहर का नाम है। कहा जाता है कि यह शहर इतना खूबसूरत है कि इसकी खूबसूरती को लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। मगर दोस्तों, ये शहर दुनिया में अपनी खूबसूरती के बजाय एक ऐसी वजह से मशहूर है जिसको सुनकर लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दोस्तों, ताउस में लोगों को अपने इर्द गिर्द के माहौल में रेलगाड़ी के इंजन के चलने, किसी ट्रेन का स्टेशन पर आकर रुकने और इससे मुतालिक तरह तरह की आवाजें सुनाई देती हैं, जबकि ताउस में दूर दूर तक किसी रेलवे स्टेशन का नामो निशान भी नहीं है। दोस्तों, ताउस में ये सब 1970 में होना शुरू हुआ था, जो कि अब तक जारी है। वहाँ के मकामी लोगों के मुताबिक ये आवाजें ज्यादातर रात के वक्त सुनाई देती हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि ये आवाजें इतनी खौफनाक होती हैं कि एक आम आदमी इन आवाजों को ज्यादा देर तक सुन नहीं पाता। ताउस के लोगों ने इन आवाजों को द ताउस हम का नाम दिया है। दोस्तों, बहुत बार साइंटिस्ट की टीम इन पर तहकीक भी कर चुकी है, मगर अब तक किसी ने भी इस मुअम्मे के मुतालिक एक राय नहीं दी और आज तक ये एक अनसुलझा मुअम्मा बना हुआ है, जिसने साइंस को भी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। दोस्तों, YouTube और दूसरी वेबसाइट्स पर ताउस हम साउंड्स की बहुत सी वीडियोस मौजूद हैं, जिनको आप देख और सुन सकते हैं। दोस्तों, इन आवाज़ों के मुतालिक आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना और अपने अजीज़ों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।